SPN News, आवाज न्यूज नमस्कार मी शशिकांत निर्मल आपण पाहतात एसपीएन न्यूज नाशिक आवाज नाशिकचा येत्या वीस मे रोजी नाशिक लोकसभा मतदारसंघात मतदान होणार आहे आणि आपण आज आहोत मुस्लिम बहुल भागात नाशिक मधील सर्वात मोठा मुस्लिम बहुल भाग म्हटला की संजीवनगर अंबड लिंक रोड हा परिसर येतो माझ्या पाठीमागे बघू शकता की असंख्य मुस्लिम बांधव या ठिकाणी आहेत आपण त्यांच्याही प्रतिक्रिया जाणून घेणार आहोत की मुस्लिम बांधवांचा कौल कुठल्या उमेदवाराच्या पाठीमागे जाणार आहे महायुती महाविकास आघाडी आणि वंचित बहुजन आघाडी त्यांच्या त्यांच्या परीने त्यांनी तयारी केलेली आहेत संचालक है शा, किस कि तरह से आप इस इलेक्शन को देखते हो और आने वाला ये मुस्लिम बहुल भाग होने के कारण ज्यादा से ज्यादा मेजोरिटी किसके पीछे जाएगी आपको क्या लगता है हमें मतदान वोटिंग जो भी करना है जो अभी बिजनेस नहीं है लोग बेरोजगार है इमाल है जो सेठ परेशान है लोग हम उसके खिलाफ हमें मतदान करना है और जो पढ़े लिखे लोग भटक रहे हैं जिनकी सर्विस नहीं है नौकरी नहीं है हमको उसके खिलाफ मतदान करना है दादा करके हमें राजा भाजे को लेके आना है जिता के यहाँ एक अंदरित आपन भगित लासेल की राजा भाजे विजय करने साथी प्रयत्न करते हैं यानी अजुन ही लाला सेठ मन विचार की किस तरह से आप इस इलेक्शन को देखते हो आने वाले 20 मई को यहाँ पे चुनाव हो जो होने वाला है उसका मतदान होने वाला है तो आप इस इलेक्शन को किस तरह से देखते हो हमको विकास में देखना है मतदान जो हमको करना है विकास के ऊपर कारोबार के ऊपर रोजी रोजगार के ऊपर हमको जात पात के ऊपर नहीं करना है जात पात के ऊपर नहीं करना इन देंस आपको कैसा उम्मीदवार चाहिए कि जिसको आपको चुन के लाना है हमको उम्मीदवार ऐसा चाहिए कि जो देश को संभाले और देश को चलावे जात पात का धर्म का ये आड़ ना ले लोगों को धर्म में ना बांटे हमको ऐसा चाहिए नेता कि जो सबको जोड़ के चले और देश की तरक्की हो कारोबार हो हो, हमको ऐसा आदमी नहीं चाहिए कि जो देश को बर्बाद करे इन्हें ऐसा आदमी नहीं चाहिए कि जो देश को बर्बाद करे या आहोत की आने वाला चुनाव बीस मई को आप मतदान करने वाले हो आप बीस मई को मतदान करने वाले हो तो आपको कैसा खासदार नासिक के लिए चाहिए किसके जैसा चाहिए आगे आगे जो आ रहे आगे। राजा भाऊ एकंदरीत बघितलं या ठिकाणी राजा भाऊ होत आहे वाजनचा हे चांगले संकेत या ठिकाणी मिळत आहे आपण अजूनही आहोत काही मुस्लिम बांधवांसोबत आपण अजूनही चर्चा करणार आहोत या ठिकाणी अजूनही मौलाना येत आहेत आपण त्यांनाही विचारणार आहोत या ठिकाणी मौलाना अलीमुल्ला साहब सिद्दीकी देखील आलेले आहेत की आपको अगर ये को चुनाव हो रहा है नासिक लोकसभा मतदार संघ में आपको कैसा खासदार चाहिए और किस प्रकार किस प्रकार की सरकार आपको चाहिए सबसे पहले हम बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के संविधान पर पूरी तरह से यकीन रखते हैं उसी संविधान को बचाकर और उसके हिसाब से लोगों को रोजगार देने वाला लोगों को अमन और शांति देने वाला लोगों को संभाल कर हर जात हर पंथ के लोगों को लेकर चलने वाला वो एस हो एस हो ओबीसी हो ब्राह्मण हो सैयद हो हो सबको साथ लेकर चलने वाला जो भी हो हम उसके साथ हैं। खूब सुंदर ऐसी प्रतिक्रिया मौलवी साहिबान ले लिया है सबको साथ चलने वाला किसी धर्म और पंथ को ना मानने वाला सबका साथ सबका विकास ऐसा बंदा उनको चाहिए अशी का ही प्रतिक्रिया यानी मौलिक साहेबान ने आया है अजु है या विचार की आप तो जवान हो आपको किस प्रकार की सरकार यहाँ पे चाहिए, वो तो चाहिए। आ, की सरकार, तो? सरकार क्या करेगी बेरोजगार लोग घूम रहे लो हैं महंगाई बढ़ते जा रही है इसलिए तो हम पूछ रहे आपको किस तरह की सरकार चाहिए वो सरकार चाहिए जो सही ढंग से चलाए सबको रोजी दे रोजगार दे उस हिसाब ऐसी सरकार चाहिए सरकार सरकार का नाम क्या बोले कोई भी, भी। सरकार असो परंतु रोजी रोटी देना बेरोजगार देना रही। सरकार हवी हवे मुस्लिम बधव है चर्चा करना आहोनी एक व्यक्ति आहोत की आप क्या काम करते हो भाई साहब हमारी आपको किस प्रकार की यहाँ पे खासदार चाहिए नासिक में हमें ऐसी सरकार चाहिए सरकार को रोजगार मिले और ये सरकार को भगाया जाए भाजपा इक्तियारा हटाया जाए भाजपा ये भाजपा वाले बणानेते की वो है ये कुछ नहीं है ये अपना पेड़ बजाए भाजपा वाले या ठिकाणी खरोखरच बीजेपीचा विरोधात काही घोषणा दिलेला जातोत दिले जिल्हा जात आहेत असे काही संकेत या ठिकाणी आलेले आहेत मुस्लिम बांधवांकडे ही होते एस पी एन न्यूजचा एक्सक्लुझिव्ह रिपोर्ट आपण पाहत होता एस पी एन न्यूज नाशिक आवाज नाशिकचा मी शशिकांत निर्मळ कॅमेरामॅन मुजम्बिल सय्यदचा सा, धन्यवाद सर्व जनतेपर्यंत आमच्या बातम्या पोहोचवण्यासाठी आम्ही हे एक माध्यम चालू केलं आहे त्याचं नाव आहे एस पी एन न्यूज आवाज नाशिकचा आमच्या या चॅनलला आजच सबस्क्राइब करा आणि बेल आयकॉन प्रेस करा धन्यवाद